ओम जी नमस्कार। मैं अब फेफड़े, सीने, छाती, गले और नाक के 20 प्रकार के कफ निकालने के लिए विभिन्न अचूक उपचार बोल रहा हूँ। किसी एक प्रयोग करें और स्वस्थ बने। अप्लाई ओनली वन रेमेडी। मेरा चैनल पतंजलि एक्यूप्रेशर पतंजलि जयशंकर को यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सदस्य नहीं बने हैं, लाल बटन को सिर्फ एक बार दबाइए। हींग को घी में सेककर जरा सा गर्म पानी से ले, बलगम कफ मल के साथ निकल जाएगा। नहीं तो हम पंचगव्य चिकित्सा भी कर सकते हैं। देसी गाय का मूत्र में गाय के घी और शुद्ध कर्पूर या भीमसेन कपूर मिलाए, इसमें कपड़ा डुबाकर गीला करके सीने छाती पर रखने से कफ पिघल कर निकल जाता है। किसी भी एक नुस्खा लें तो शहद 1 चम्मच, अदरक का रस 1 चम्मच मिलाकर चाटने से कफ, खांसी, सर्दी, जुकाम, श्वास और रुचि रोग दूर होते हैं। 2-3 बार ले लें। नहीं तो पके हुए अमरूद का 4 भाग करें, उसमें थोड़ी काली मिर्च चूर्ण और काला नमक डालकर तवे पर गर्म करें। पानी निकल जाने पर गरम गरम खाने से भी दुर्गंध वाला कफ निकल जाता है। नहीं तो अदरक का रस और नींबू का रस समान मात्रा में मिला के ले लेंगे। उसमें स्वादानुसार काला नमक, सेंधा नमक, काली मिर्च, नौशादर मिलाकर चाटने से गले में चिपका हुआ कफ आराम से निकल जाता है। यदि अदरक का रस और नींबू का रस समान मात्रा में लेते हैं, भूख भी ज़्यादा लगती है। नहीं तो चंदन का तेल 1 बूंद बतासे पर डालकर रोजाना 3 बार लेने से दुर्गंधित बलगम युक्त खांसी में लाभ मिलता है। किसी एक घरेलू उपचार ले लेंगे, परंतु मधुर, अम्ल, लवण, दूध, मैदा, चीनी, रिफाइंड पाम तेल से बनी हुई चीजें, तेली चीजें यदि नहीं लेते हैं, पहले दिन से रोग दूर हो जाता है। अपथ्य परहेज संबंध में मेरा दूसरा वीडियो देख सकते हैं। सभी को ओम नमस्कार, प्रणाम।